जन्मभूमि टाइम से मैं हूं आपके साथ हर्षिता मिश्रा और आप देख रहे हैं आवाज टीवी। चलिए करते हैं खबरों की शुरुआत। नक्सलियों ने तेंदुपत्ता जलाकर पुलिस और ठेकेदार को लिया निशाने पर। बालाघाट जिले में अक्सर नक्सली वारदात की घटना सामने आती है। इसी कड़ी में सोमवार 23 मई को भी कल सुबह आदिवासियों का तेंदुपत्ता जलाने का मामला सामने आया है। कहा जा रहा है कि इस घटना को नक्सलियों द्वारा अंजाम दिया गया है। वहीं एक पत्र भी मिला है जो लाल स्याही से लिखा गया है। इसमें कहा गया है कि पुलिस प्रशासन की मदद लेकर तेंदुपत्ता संग्रहण करने वाले ठेकेदार और मैनेजर के लिए परिणाम है और तेंदुपत्ता मजदूरी की मांग पूरी नहीं होने का ही यह नतीजा है कि तेंदुपत्ता की फड़ी जला दी गई है। लेटर में नव जनवादी क्रांति जिंदाबाद और भारत की कम्युनिटी पार्टी माओवादी का जिक्र करते हुए लिखा गया है कि तेंदुपत्ता मजदूरों की मांग प्रति सैकड़ा 600 और उनसे चपरासी का 25,000 नहीं दिए हैं और तेंदुपत्ता मजदूरों की मांग पूरी करने की बात की गई है। बहरहाल घटना के संबंध में किसी प्रकार की कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। फिलहाल नक्सलियों द्वारा इस घटना को अंजाम देने की बात सामने आई है। अभी की खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए आवाज टीवी। अपने आसपास की खबर प्रसारित करने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 7517560101 पर संपर्क करें। वेब पोर्टल jbtawaz.com लॉगिन करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।